उसका चिन्ह पिता पुत्र पवित्रात्मा के नाम पर आमीन। सर्वशक्तिमान महान परमेश्वर पिता, मैं आपको धन्यवाद देता हूँ, राजाओं के राजा प्रभुओं के प्रभु प्रभु यीशु मसीह, पिछली रात के लिए, आज के दिन के लिए, इस साम्रात के लिए पिता हम धन्यवाद देते हैं कि आपने अब तक हमें जीवित, सुरक्षित और अचानक मरण से बचाया। हर अप्रिय घटना से, हर दुर्घटना से, हर एक्सीडेंट, महामारी से बचाया, उसके लिए धन्यवाद पिता। हमारे मुख पर पहरा बिठाइए सदा के लिए खुदावन, ताकि हम सिर्फ और सिर्फ अपनी ज़बान से आपके नाम का अंगीकार करें, विरोध करने के लिए नहीं, लड़ने झगड़ने के लिए अपना मुंह ना खोलें। हे प्रभु, आपके बेटे बेटियों के लिए मैं प्रार्थना करता हूं, उनके अच्छी सेहत, लंबी उम्र के लिए, उनके जीवन की हर एक कमी घटी को पूरा करने के लिए मैं प्रार्थना करता हूं। आपकी दया इस प्रार्थना को सुनते हैं, उन पर काम करे प्रभु यीशु के नाम पर। अब बता मैं आपसे मांगता हूँ, आज का हर एक वचन प्रभु हमारे जीवन में 100 गुना फलों को लाए। सारा आदर आपको देते हुए प्रार्थना विनती यीशु के नाम पर बता आपसे मांगते हैं, सुनिए और दया से ग्रहण कीजिए। आमीन आमीन आमीन। सबों को जय यीशु। मैं आशा करता हूँ आप सब आनंदित और खुश होंगे, और आगे भी आनंदित रहिए और खुश रहिए, क्योंकि आनंद में बल है। आमीन। आइए हम प्रभु के वचन में जाएंगे। हम आज देखेंगे मत्ती अध्याय 17, ठीक है। 17 अध्याय 1 से लेकर 8 वचन हम देखेंगे। प्रभु ईसा का रूपांतरण, आज वचन का शीर्षक है यीशु मसीह का रूपांतरण। वचन क्या कह रहा है? 6 दिन बाद ईसा ने पेतरुस, याकूब और उसके भाई योहन को अपने साथ ले लिया, और वह उन्हें एक ऊंचे पहाड़ पर एकांत में ले चले। कौन कौन? पेतरुस, याकूब और योहन। ये 3 ऐसे चेले थे यीशु मसीह के साथ हर वो बड़ा काम, चाहे वो बीमार को चंगा करना था, चाहे वो मुर्दा मरी हुई क्या बोलते हैं लड़की को जिलाना था, पहाड़ पे प्रार्थना करने जाना था। 9 चेले बाहर, 3 चेले साथ में। 9 चेले बाहर, 3 चेले। क्यों? क्योंकि ये तीनों प्रभु यीशु को लेके बहुत ज़्यादा सीरियस थे, बहुत ज़्यादा सीरियस थे। आप पूरे बाइबल में देखिएगा ध्यान से, 12 चेलों में 3 चेले ही यीशु मसीह के साथ ज़्यादा मिलेंगे आपको, ठीक है। ये बहुत सीरियस थे, उसके वचनों को लेके, उसके शब्दों को लेके, उसकी बातों को लेके, उसके कार्य को लेके, उसके चिन्ह और अद्भुत कामों को देखते हुए बहुत सीरियस थे यीशु मसीह के प्रति, बहुत। हालेलुया। प्रभु का वचन कह रहा है उनके सामने, दूसरा वचन कह रहा है उनके सामने ही ईसा का रूपांतरण हो गया। किसके सामने? चेलों के सामने। 6 दिन बाद ईसा ने पेतरुस, याकूब और उसके भाई योहन को अपने साथ ले लिया, और वह उन्हें एक ऊंचे पहाड़ पर एकांत में ले चले। कहाँ लेके गए? ऊंचे पहाड़ पर। वहाँ घर परिवार नहीं होता है, वहाँ कोई नहीं होता है, ठीक है। एकांत में गए वो लोग। क्या करने? पिता को सुन सकें, इसलिए वहाँ गए। भीड़ में रह के आप दुआएं हमेशा नहीं कर सकते। आप भीड़ में बैठ के हमेशा आप परमेश्वर से प्रार्थना करके उसके शब्दों को नहीं सुन सकते। हाँ, हमेशा नहीं सुन सकते। इमरजेंसी में आप सुन सकते, हमेशा नहीं सुन सकते। आपको व्यक्तिगत प्रार्थना के लिए अकेले होना पड़ता है, सुनसान पहाड़ जैसी अवस्था में जाना पड़ता है, ठीक है। यीशु मसीह अपने चेलों को लेकर कहा गए एकांत में चले गए। कहाँ? ऊंचे पहाड़ पर, ठीक। उनके सामने ही ईसा का रूपांतरण हो गया। रूपांतरण का मतलब यीशु मसीह जिस तरह का दिख रहे थे, हम सब जैसे एक दूसरे को देखते हैं वैसे न रह गए, वो अलग एक ज्योति पा गए। उनका पूरा शरीर का बाल, रोम रोम, एकदम कपड़े सब चमकने लगा, अलग लाइट मारने लगा, और रात के अंधेरे काली रात में भी अलग उजाला दिखने लगा उनके चेहरे पर, उनके शरीर पर, उनके कपड़ों पर। हालेलुया। रूपांतरण हो गया। उनका मुखमंडल सूर्य की तरह दमक उठा। उनका मुखमंडल कैसा दमक उठा? सूरज की तरह। मतलब मैं चांद तक की बात कर रहा था, लेकिन यहाँ तो बातें अलग हो गई। मैं सोचा कि रात में थोड़ा सा वाइट वाइट दिखेगा तो दूर से पता चल जाएगा, ऐसा नहीं था। सूरज की तरह दमक उठा, मतलब उनके चेहरे को कोई देख ना पा रहा था। इतना तेज चमका होगा, क्योंकि सूरज को हम बहुत ध्यान से नहीं देख पाते। इतना तेज चमक गया, सूरज की तरह, हाँ, दमक उठा, और उनके वस्त्र प्रकाश के समान उज्जवल हो गए। मतलब जिस तरह अंधेरे में लाइट चमकती है तो एकदम रोशनी फैलती है ना, उनके कपड़े रोशनी में जैसा फैले, उनके कपड़ों से रोशनी फैलने लगी। आमीन। आगे तीसरा वचन कह रहा है शिष्यों को मूसा और एलियस उनके साथ बातचीत करते दिखाई दिए। किसको? पेतरुस को, याकूब को और उनके भाई योहन को। कौन दिख रहे थे? मूसा और एलियस। उनसे बात करते दिखाई देने लगे उन लोग को। हाँ। तब चौथा वचन कह रहा है तब पेतरुस ने ईसा से कहा, प्रभु यहाँ होना हमारे लिए कितना अच्छा है। कौन बोला? बीच में कौन बोला?
वहाँ सीरियस बात चल रही थी कि नहीं चल रही थी? आप सब जवाब दीजिएगा, कमेंट में ज़रूर लिख के भेजिएगा। वहाँ सीरियस बात हो रही थी कि नहीं? हाँ, एलियस और मूसा यीशु मसीह से सीरियस मैटर में बात कर रहे थे कि नहीं कर रहे थे? हाँ, बीच में बोलना ज़रूरी था पेतरुस को। हाँ, पेशेंस रखना था कि नहीं? थोड़ा सब्र रखना था कि नहीं रखना था? जरूर ये बीच में बोला। क्यों? क्योंकि बोलने वाले व्यक्ति को आदत होती है बीच में बोलने की। मैं इस गंदी आदत से ना बहुत मुश्किल से निकला हूँ। मैं ना पहले ना कभी कभी सुनता ही नहीं थी किसी का, मैं सिर्फ बोलता ही रहता था। और अभी अभी ना उस पुरानी आदत को कभी कभी बीच में ना ले आता हूँ और ये चीज़ को कंट्रोल कर रहा हूँ। मैं आप सबसे विनती करता हूँ, आप भी कंट्रोल करिएगा, ठीक है? बीच में नहीं बोलना है। बहुत सी बातें मिस हो जाती है बीच में बोलने से। कोई अच्छी बात बोलते बोलते व्यक्ति आपके लाभ का भी हो सकता है, और वो व्यक्ति बोलते बोलते चुप हो जाता है। फिर क्या होता है? हमें जो लाभ का मिलने वाला था वो नुकसान हो जाता है। वचन क्या कहता है? अगर बुद्धिमानों के बीच में एक निरा मूर्ख व्यक्ति भी बैठ जाए ना और चुप रहे, मात्र चुप रहे, बुद्धिमानों के बीच में मूर्ख व्यक्ति बैठ के मात्र चुप रहे ना, वो भी बुद्धिमान गिना जाता है। सोचिए कितनी बड़ी बात है। सुक्ति ग्रंथ में बात ही लिखी गई है। हाँ, प्रभु का वचन कह रहा है, शिष्यों को मूसा और एलियस उनके साथ बातचीत करते दिखाई दिए। तब पेतरुस ने ईसा से कहा, प्रभु, यहाँ होना हमारे लिए कितना अच्छा है। आप चाहे तो मैं यहाँ 3 तंबू खड़ा कर दूं। कौन चाहे तो? आप चाहे तो, ठीक है, खड़ा कर दूं। एक आपके लिए, एक मूसा और एक एलियस के लिए, ठीक है? बोल चुका। तंबुओं का काम करते थे लोग, तंबू खड़ा करने की बात बोला, ठीक है? वह बोल ही रहा था कि उन पर एक चमकीला बादल छा गया। क्या आया? एक चमकीला बादल उन पर आया, ठीक है? और उस बादल में से यह वाणी सुनाई पड़ी, यह मेरा प्रिय पुत्र है, मैं इस पर अत्यंत प्रसन्न हूँ। आगे क्या लिखा है? आगे लिखा है, इसकी सुनो। किसको बोला वो? मूसा और एलियस को? नहीं, उन लोग का बढ़िया बातचीत चल रही थी। क्या भविष्य की बातें बता रही थी, उनके क्रूस मरण की बातें बता रहे थे कि कैसे कैसे क्या आने वाले समय में होने वाले हैं, आपको क्या क्या करना है, आगे आप क्या करेंगे, फिर क्या होगा, पिलातुस क्या बोलेगा, फलाना कौन बोलेगा, ढिकाना कौन बोलेगा, आपके बदले बरब्बा को कैसे छुड़ाएंगे, है ना? ये सारी बातें एक दूसरे के सामने वहाँ रखी जाएंगी। जब चेलों ने बीच में टोका टिप्पणी किए, वो आके बातचीत पेतरुस करना शुरू कर दिया। उनके बातों में मतलब वो लोग डिस्ट्रैक्ट होने लगे। उन लोग का जो गोल था, जिस बात पे वो स्वर्ग से आए थे बात करने, उन बातों को ये भटकाने लगा। पिता परमेश्वर स्वयं अपने बादल के द्वारा उनसे खुद बात करने आ गए। सुनो, ये मेरा प्रिय पुत्र है, इसकी सुनो। बोलो मत, सुनो। चुप रहो, बोलो कम, इसकी सुनो। आज हम सब दुनिया भर बात करने वाले हो चुके हैं, बाइबल की नहीं सुनते। और यीशु मसीह जिस तरह अपने चेलों से बात करता था, उसी तरह हम सबसे अपने बाइबल के वचनों से बात करता है। हाँ, तो आज आप सब प्लीज़ जांचिए कि आप बोलने वाले हैं या सुनने वाले। अगर सुनने वाले हैं तो आप बाइबल ज़्यादा से ज़्यादा टाइम तक पढ़ते होंगे। अगर आप बोलने वाले होंगे तो बाइबल पढ़ने के अलावा आप बहुत बातें करते होंगे। यहाँ से बात, वहाँ की बात, इसकी बात, उसकी बात, फ़ोन में बात, घर में बात, बाहर में बात, दुनिया भर की बात आप करने वाले लोग होंगे। लेकिन अगर यीशु के सुनने वाले होंगे तो आप बाइबल पढ़ेंगे पक्का। पिता परमेश्वर स्वयं आ गया, इनका टोका टिप्पणी देख के बोलता है, चुप रहो, इसकी सुनो, बोलो कम। तुम लोग बोल बहुत रहे हो, इसकी सुनो। चुप रहो, बस चुप रहो, इसकी सुनो। हाँ, यह वाणी सुनकर वे मुंह के बल गिर पड़े। उसके पहले मुंह के बल गिरे थे? नहीं। एलियस और मूसा को देख के मुंह के बल गिरे थे? नहीं। अब ये जान गए कि यहाँ बात बहुत बड़ी चल रही है और हम लोग क्या कर रहे हैं, जबरन का टोका टाकी करने आए हैं। यहाँ बात बहुत बड़ी चल रही है, बहुत बड़ी। हाँ, मुंह के बल गिर पड़े और बहुत ही डर गए। कौन? तीनों चेले, पेतरुस, याकूब, यूहन्ना। तीनों चेले बहुत डर गए, भयभीत हो गए। बादल जब उनको बोला कि चुप रहो, उन्हें तो लगा ये कौन आ गया। अब धीरे धीरे यीशु मसीह की और गहराई से वो जांच पड़ताल करके समझ रहे हैं कि बहुत पहुंचा फ़कीर है,
इसको हम साधारण हल्के में लेने की कोशिश ना करें। मुंह के बल गिर पड़े। तब ईसा ने पास आकर उनका स्पर्श किया, क्या किया, उन्हें छुआ, ठीक है, और कहा, उठो, डरो मत। क्या करो, उठो। जो गिर करे थे, मुंह के बल गिर पड़े थे ना, अब यीशु मसीह कह रहे हैं, उठो, डरो मत। उन्होंने आंखें ऊपर उठाई तो उन्हें ईसा के सिवा और कोई नहीं दिखाई पड़ा। मतलब जब मुंह के बल गिरे, इसके बाद वो होश में नहीं थे। होश में होते तो जब मूसा और एलियस और यीशु बात कर रहे थे, कुछ तो सुनते, नहीं सुन पाए। इसका मतलब मुंह के बल सिर्फ नहीं गिरे, इतने भय में चले गए कि भय के मारे होश खो बैठे। तो यीशु मसीह को आके उनको जगाना पड़ा, उठाना पड़ा, बोलना पड़ा, उठो, डरो मत, डर के मारे बेहोश मत हो जाओ। यीशु मसीह ने उन्हें उठाया और इसके बाद उन्होंने आंखें ऊपर उठाई तो उन्हें ईसा के सिवा और कोई नहीं दिखाई पड़ा। वहाँ यीशु मसीह के अलावा कोई नहीं था। सब के सब चले गए। पिता परमेश्वर भी चले गए बादलों के द्वारा, मूसा और एलियस भी चले गए। लेकिन उस समय क्या सीख मिली? यीशु मसीह को कोई सीख नहीं। यीशु मसीह को तो बताया गया आगे आगे क्या होगा। हम चेलों की बात कर रहे हैं, अपनी बात कर रहे हैं, सबकी बात कर रहे हैं कि आज आपने क्या सीखा। अगर कुछ सीखा होगा और अच्छी बात तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। कमेंट पढ़ना मुझे अच्छा लगता है। और दूसरी बात, आज का मेन शीर्षक ये है, हमें सुनना है, बोलने वाला कम होना है। हम बोलते बहुत हैं, इसलिए अपना नुकसान भी करते हैं। हमें सुनने वाला बनना है ताकि हम नुकसान ना करें अपना, हम सदा फ़ायदा करते जाएं। आमीन। मैं आशा करता हूँ आपको आज का वचन कुछ समझा पाया होगा। तो प्रभु आज के इन वचनों के द्वारा हम सबको बहुत आयत से आशीष दे। आमीन। कल हम 9 वचन से लेके 13 वचन तक देखेंगे। आइए मैं आप सबके लिए प्रार्थना करूंगा, इसके बाद हम वचन को समाप्त करेंगे। सर्वशक्तिमान महान परमेश्वर पिता, मैं आपको धन्यवाद देता हूं आपके इन बेटे बेटियों के लिए जितने ऑनलाइन हैं परमेश्वर, उनके जीवन के लिए, उनके घर परिवार के लिए विशेषकर मैं प्रार्थना करता हूं। सिस्टर निर्मला जी के लिए और उनके साथ जो प्यारी सिस्टर हैं उनके लिए भी प्रार्थना करता हूं। खुदावंद अपने लहू में इन्हें कवर और सील करिएगा। जिस तरह आपने अपने बेटी बेटियों को संभाला बचाया, आज तक सुरक्षित रखा, आगे भी अच्छी सेहत लंबी उम्र दे के संभाल बचा के सुरक्षित रखिएगा। और जितने परमेश्वर मेरे आत्मिक सन डॉटर आपने दिया है परमेश्वर, उनके जीवन के लिए, उनके घर परिवार और उनके हर एक आय के ज़रिए के लिए, कमी घटियों के लिए, उनके बच्चों के लिए, उनकी पढ़ाई के लिए, उनके घर परिवार के हर एक व्यवस्था के लिए मैं प्रार्थना करता हूँ। प्रभु मैं प्रार्थना करता हूँ उन्हें बढ़ोतरी देना, किसी बात में वो घटी में ना आए, क्योंकि तेरे लोग परमेश्वर जिस तरह सूरज दोपहर तक उसकी रोशनी उगने के बाद चमकते जाती, बढ़ते जाती और तेज होते जाती है, तेरे बेटे बेटियों को भी तूने वादा किया है कि तुम भी ऐसे ही होगे। मैं प्रार्थना करता हूँ अपने जीवन की कमी घटियों से निकलें, तेरे वचनों को पढ़े, उसके अनुसार जीवन जीने वाले बने, ताकि तू उन्हें सूरज की तरह चमकाए। तूने कहा धन्य हो जो नम्र हैं, वो पृथ्वी के अधिकारी होंगे। मैं प्रार्थना करता हूँ तेरे इन बेटे बेटियों को नम्र बना परमेश्वर, ताकि वो अधिकारी बने। प्रभु मैं धन्यवाद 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 देता हूँ हर एक बात के लिए, आपके बेटे बेटियों के जीवन की सारी कमी घटियों के लिए। यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम से हर उन बीमारियों को भी मैं डांटता हूँ राइट नाउ इन द नेम ऑफ जीसस। और रब शंदो खेर यार यन तेरे लेबे, जो इनके जीवन शरीर प्राणात्मा घर परिवार में बैठी हैं परमेश्वर, वो सारा घर बना के बैठी हैं। यीशु के सामर्थ्य नाम से मैं डांट के निकालता हूँ, क्योंकि आपके मार खाने से हम भले चंगे हुए हैं, ना कि किसी बहस से न बाजी से। यीशु के नाम से हम सारी दुष्ट आत्माओं को, हर वो बीमारी की आत्मा, हर वो गाली गलौज करने की आत्मा, हर वो पाप व्यभिचार की आत्मा, यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम से निकले राइट नाउ इन द नेम ऑफ जीसस। हाली गुस्सा बारी हंदोरी हंते लिब्रिया रबा रहंतो। ओ प्रभु मैं धन्यवाद देता हूँ। ओ खुदावन तूने इन्हें आज़ाद और चंगा किया है। इनके जीवन की सारी तकलीफ़ों से तू आज़ाद कर परमेश्वर, किसी बात में ये फंसे ना रहें और ये आज़ाद हों यीशु मसीह के नाम से, और बड़े बड़े काम तेरे नाम से करते जाएं। सारा आदर तुझे देते हुए यह प्रार्थना विनती यीशु के नाम पर बप्ता आपसे हम मांगते हैं, सुनिए और दया से ग्रहण कीजिए। आमीन आमीन आमीन। तो सबों को जय यीशु। गॉड ब्लेस यू ऑल। आप बचे, आपका घराना बचाया जाए। आमीन आमीन।